ਘੜੀ ਮੇਰੀ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਦੇ ਮੇਰੀ ਘੜੀ ਵਾਪਸ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਯਾਰ ਘੜੀ ਦੇ ਮੇਰੀ ਵਾਪਸ ਟੋਪ ਟੁੱਪ ਕਰਾ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਮੈਨੂੰ ਘੜੀ ਦੇ ਮੇਰੀ ਵਾਪਸ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਯਾਰ ਯਾਰ ਮੈਂ ਉਹ ਘੜੀ ਲਈ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਉਹ ਮੇਰੀ ਘੜੀ ਦੇ ਭਾਈ ਵਾਪਸ ਉਹ ਮੇਰੀ ਘੜੀ ਦੇ ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਉਹ ਘੜੀ ਦੇ ਹੱਥ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਵੇਲਾ ਯਾਰ ਯਾਰ ਘੜੀ ਓਏ ਘੜੀ ਦੇ ਹੋਰ ਇਹਦੇ ਵਾਪਸ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਘੜੀ ਵਾਪਸ ਉਹ ਘੜੀ ਦੇ ਵਾਪਸ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਮੈਂ ਓਏ ਘੜੀ ਦੇ ਉਹ ਘੜੀ ਵਾਪਸ ਦੇ ਸਾਡੀ ਓ ਯਾਰ ਘੜੀ ਦੇ ਯਾਰ ਸਾਡਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਆਪਣਾ ਇੰਡੀਆ ਦੇਖ ਲੈ ਅੱਜ ਉਨਕਾ ਲੇਕਿਨ ਲੇਕਿਨ ਇੰਡੀਆ ਕਾ ਨਾਮ ਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਵੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਨਾਮ ਲੇਤਾ ਹੈ ਯਾ ਤੋ ਉਸਕੋ ਗੱਦਾਰ ਬੋਲਦੇ ਜਿੱਤੇ ਯਾ ਇਹ ਬੋਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਵੋ ਤੋ ਹਮਾਰਾ ਦੁਸ਼ਮਨ ਮੁਲਕ ਹੈ ਤੋ ਕਿਉਂ ਫਿਰ ਉਨਕੀ ਅੱਛੀ ਪੁਲਿਸ ਸੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖਤੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਅੱਛਾ ਹੈ ਉਸਕੋ ਅੱਛਾ ਹੀ ਕਹੇਂਗੇ ਉਸਕੋ ਬੁਰਾ ਤੋ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਹੇਂਗੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਤੋ ਮੈਜੋਰਟੀ ਯਹੀ ਹੈ ਆਜ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਕਭੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਤੇ ਕਭੀ ਹਮਾਰੇ ਹੀ ਲੋਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੇ ਕਿ ਹਮ ਇੰਡੀਆ ਕੇ ਸਾਥ ਜੰਗ ਕਰੇਂਗੇ ਹਾਂ ਚਲੇ ਯੇ ਹੈ ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ ਕੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਰੀਫ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਇਤਨਾ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਹਮ ਉਸਕੀ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਸਕਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਵੋ ਹਮਾਰੇ ਸੇ ਕਿਤਨਾ ਆਗੇ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਹੋਗਾ ਸਰ ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਤੋ ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਮਿਸਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਸਕੀ ਦੀ ਜਾਤੀ ਹੈ ਜੋ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਤੋ ਯੇ ਮੈਨੇ ਆਪਸੇ ਸਵਾਲ ਇਸ ਲਈ ਕੀਆ ਸੋਚ ਚੇਂਜ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਕਿਆ ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਨੇ ਤੇ ਐਸੀ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਦੇਖੀ ਹੈ ਜਹਾਂ ਤੱਕ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਖਾਣੇ ਕੇ ਲਈ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੜਕੋਂ ਪਰ ਲੋਕ ਪੜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਐਸੀ ਕੌਮ ਕੇ ਸਾਥ ਕੌਣ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦਾ ਯਹੀ ਕਹਤਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਇਨਸੇ ਜਿਤਨਾ ਦੂਰ ਹੈ ਉਤਨਾ ਸਿਹਤ ਕੇ ਲਈ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੈ ਮੁਲਕ ਕੇ ਲਈ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੈ ਯੇ ਚਲੇ ਜਾਤੇ ਹੈ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਉਧਾਰ ਲੈਣੇ ਵੀ ਹਮਾਰਾ ਮੁਲਕ ਐਸਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਫਿਰ ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਤਨਾ ਜੋ ਮੁਲਕ ਸੋਚਾ ਕਿ ਇਨਸੇ ਦੂਰ ਲੇਂਗੇ ਹਮਾਰੇ ਲਈ ਅੱਛਾ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਹਮਾਰੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਯੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਉਸਕਾ ਹਾਲਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਜੈਸਾ ਥਾ ਅਭੀ ਜਬ ਮੈਂ ਸੁਨ ਰਹਾ ਹੂੰ ਉਹ ਇਲਾਕਾ ਸੁਨ ਰਹਾ ਹੂੰ ਤੋ ਹਮਾਰੇ ਮੁਲਕ ਸੇ ਵੀ ਅੱਛਾ ਤਰੱਕੀ ਕਰਤੇ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਉਸਕਾ ਹੁਕਮਰਾਨ ਅੱਛੇ ਜਬ ਹਮਾਰੇ ਬੜੇ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੋ ਹਮਾਰਾ ਕਾਮ ਵੀ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿਆ ਸਮਝਤੇ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਕੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਕੇ ਸਾਥ ਦੇਖਾ ਜਾਏ ਇਰਾਨ ਕੇ ਸਾਥ ਦੇਖਾ ਜਾਏ ਬਾਕੀ ਮੁਲਕੋ ਕੇ ਸਾਥ ਤਲੁਕਾਤ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਟ੍ਰੇਡ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿਉਂ ਉਨਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖਤੇ ਕਿ ਯਾਰ ਵੋ ਵੀ ਤੋ ਤਰੱਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਹਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਸਿੱਖਤੇ ਕਿਆ ਗੱਲ ਚਾਹੀਏ ਹਮ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਬਾਤ ਸੁਣੋ ਜੋ ਮੁਲਕ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦੇ ਉਸ ਕਰ ਹਰ ਮੁਲਕ ਉਸਕਾ ਸੇਟ ਦੇਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜਬ ਹਮਾਰਾ ਮੁਲਕ ਥੋੜਾ ਤਰੱਕੀ ਸੁ ਕਰ ਦੇਤੇ ਨਾ ਤੋ ਫਿਰ ਹਮਾਰਾ ਹਮਾਰੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਰ ਆਏਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹਮ ਉਸਕਾ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਭਾਗੇ ਆਪ ਐਸਾ ਕਿਆ ਸਮਝਤੇ ਹੈ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਕੇ ਸਾਥ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਇਸ਼ੂ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿਆ ਸਮਝਤੇ ਹੈ ਆਪਕੋ ਨਹੀਂ ਲੱਗਤਾ ਥਾ ਕਿ ਯਾਰ ਹਮੇ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਬੈਠ ਕੇ ਬਾਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਲੰਡਨ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਤੇ ਵੋ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਵੀ ਜਾਤੇ ਵਹਾਂ ਪੇ ਬੈਠ ਕੇ ਬਾਤ ਕਰਦੇ ਜੈਸੇ ਦੇਖੇ ਨਾ ਇੰਡੀਆ ਕੇ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਗਏ ਆਪਕੋ ਨਹੀਂ ਲੱਗਤਾ ਥਾ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋ ਵੀ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਥਾ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਬਾਤ ਕਰਦੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਅੱਛੇ ਹੋ ਯਾਰ ਹਮ ਯਾਰ ਸਿਰਫ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਿ ਮਤਲਬ ਜੋ ਕਸ਼ਮੀਰ ਕਾ ਆਪਨੇ ਨਾਮ ਲਿਆ ਕਿ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਉਸ ਕਸ਼ਮੀਰ ਕੀ ਬਾਤ ਛੋੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਥੇ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਹਮਾਰਾ ਜੋ ਸਿੰਧ ਥਾ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਜੋ ਕਸ਼ਮੀਰ ਥਾ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਕੀ ਆਵਾਮ ਥੀ ਇਸਕੋ ਫੈਸਿਲਿਟੇਟ ਕਰਤੇ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਕੋ ਬਿਹਤਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਤੇ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਚਾਹੇ ਜਿਸ ਕੀ ਮਰਜ਼ੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਵੀ ਹੋ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਅਬ ਮੁਝੇ ਇਹ ਬਤਾਏ ਅਗਰ ਆਪਕੇ ਘਰ ਮੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਤੋ ਆਪ ਸਭ ਮੈਂ ਹਮ ਹਮਸਾਇਆ ਆਪ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੁਝੇ ਦੇਖੇਂਗੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਕੋ ਦੇਖੇ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਕੋ ਦੇਖੂੰਗਾ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਦੂਸਰੇ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੇ ਨਾ ਭਾਈ ਬਾਤ ਸੱਚੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਬਾਤ ਕੜਵੀ ਹੈ ਅਬ ਹਰ ਮੁਲਕ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਹਮਾਰਾ ਕਿ ਹਮ ਚੋਰ ਹੈ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਚੋਰ ਸੇ ਕੋਈ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਰੱਖਤਾ ਬਾਤ ਯੇ ਕਿਆ ਸਮਝਤੇ ਆਪਨੇ ਇੱਕ ਬਾਤ ਬੋਲੀ ਕਿ ਹਰ ਮੁਲਕ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਚੋਰ ਹੈ ਯੇ ਹਮਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨੋ ਕੀ ਗਲਤੀ ਥੀ ਜਾਂ ਇਸਕੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਹਮ ਇੰਡੀਆ ਕੋ ਜਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਕੋ ਬਲੇਮ ਕਰੇਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮਾਰੇ ਉੱਪਰ ਯੇ ਇਲਜ਼ਾਮਾਤ ਲਗਾ ਦੀ ਔਰ ਹਮ ਚੋਰ ਬਨ ਗਏ ਹਾਂ ਜਿਸ ਜ਼ਿੰਦਾ ਫੈਨ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਪੀਪਲ ਟੀਵੀ ਆਜ ਕਾ ਜੋ ਹਮਾਰਾ ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਹਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਪਬਲਿਕ ਸੇ ਇਹ ਬਾਤ ਕਰੇਂਗੇ ਕਿ ਅਭੀ ਹਮਨੇ ਦੇਖਾ ਕਿ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਕੇ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਗਏ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਕੇ ਜੋ ਤਾਲਿਬਾਨ ਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਕੇ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੋ ਮਤਲਬ ਤੋ ਤਾਰੀਫ ਕੀ ਔਰ ਮਤਲਬ ਜੈਸੇ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਪ ਚਾਬਹਾਰ ਪੇ ਮਤਲਬ ਜੋ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਤਾਲਿਬਾਨ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਪ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਹੈ ਉਨਕੋ ਗਾਈਡ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੁਲਕ ਬਿਹਤਰ ਕਰ ਸਕੇ ਉਹਨਾਂ ਟ੍ਰੇਡ ਕੇ ਉੱਪਰ ਬਾਤ ਕੀ ਇਕਨੋਮੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਬਾਤ ਕੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਪਬਲਿਕ ਸੇ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੇਗਾ ਕਿ ਜੈਸੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਕੇ ਔਰ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਕੇ ਤਲੁਕਾਤ ਅੱਛੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ ਵੋ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕੇ ਉੱਪਰ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਕਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੇ ਉੱਪਰ ਕਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਤਾਂ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਮੁਲਕ ਕੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਵੀ ਅੱਛੇ ਹੋ ਟ੍ਰੇਡ ਵੀ ਹੋ ਤਰੱਕੀ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿਉਂਕਿ ਚਾਹ ਬਹਾਰ ਪੇ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਵੀ ਮਤਲਬ ਇੰਡੀਆ ਵੀ ਕਾਮ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ ਉਨਕੀ ਟ੍ਰੇਡ ਹੋਗੀ ਤੋ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਪਬਲਿਕ ਸੇ ਇਹ ਪੁੱਛੇਗਾ ਕਿਉਂ ਹਮਨੇ ਹਮਾਰੇ ਹਮਸਾਇਓਂ ਕੇ ਸਾਥ ਤਲੁਕਾਤ ਅੱਛੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਏ ਕਿਉਂ ਆਜ ਵੀ ਹਮਨੇ ਫੋਕਸ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਕਿਉਂ ਹਮਾਰੀ ਫੋਰਨ ਪਲਿਸਟੀ ਇਤਨੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਹਮਸਾਇਓਂ ਕੇ ਸਾਥ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਤਲੁਕਾਤ ਅੱਛੇ ਹੋ ਸਕਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੁਲਕ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਪਬਲਿਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਜੋ ਵੀ ਰਾਏ ਰੱਖਤੇ ਆਪ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਏਗੇ ਦੇਖਤੇ ਰਹੇ ਪੀਪਲ ਟੀਵੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ ਸਰ ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਆਪਕਾ ਅਰਸ਼ਦ ਅਰਸ਼ਦ ਸਾਹਿਬ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈ ਆਪ ਮੈਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਤਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਤੋਂ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਹ ਬਤਾਏ ਕਿ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕੀ ਬਾਤ ਕੀ ਜਾਏ ਤੋ ਹਮਾਰੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਜੋ ਵੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਕਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਕੇ ਲਈ ਕਿਸੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਵੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀ ਥੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਤੋ ਕਿਆ ਸਮਝਤੇ ਜਬ ਤੱਕ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਟੈਕਸ ਹੈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਪੇ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਆਪ ਪਰਚੇਸ ਕਰੋ ਉਸ ਪੇ ਟੈਕਸ ਹੈ ਟੈਕਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਛੋੜਤੇ ਤੋ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਕਿਆ ਕਰੇ
40 سال 30 سال جنگ میں رہے، آج سر وہ دنیا کے ساتھ بھی بہترین تعلقات کر رہے ہیں، چاہ بہار کے اوپر انویسٹمنٹ طالبان نے کی ہے، ٹھیک ہے، اوپر سے انڈین ڈیلیگیشن گئے تھے اور وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ملک کے اندر جو ہے نا بزنس مین کو سپورٹ کریں تاکہ ہم بہتر کر سکیں، کیا کہنا چاہیں گے کہ وہ بھی سیکھ گئے انڈیا سے ہم لیتا ہوئے بہت ترقی کر گئے؟ تو جو ہے نا کہ آپ بزنس مین کو سپورٹ کریں، اپنے جو وسائل ہیں ہمارے ملک کے اس کے لیے لوگوں کو لائیں، باہر سے لائیں، ٹیمیں اندر سے لائیں، ان کو وسائل جو ہیں وہ پرووائڈ کریں، وسائل پرووائڈ ہوں گے تو خواہ مخواہ چیزیں سستی ہوں گی۔ تو باہر سے تو بات کی بات ہے، جب تک اندر والے جو ہیں بزنس مین وہی نہیں خوش ہوں گے تو پھر باہر سے کیسے؟ اندر والے تبھی خوش ہوں گے نا جب آپ اس کی فیسلٹی جو ہے چیز آپ کو پیٹرول ہی ہے، پیٹرول کے اوپر دیکھیں کیا کتنے ٹیکس، اس میں آپ سیل ٹیکس لگانے کی بات کر رہے ہیں، کیا کرے گا عام بندہ جو چھوٹا سا بزنس مین ہے، اس کے لیے سروائیو کرنا بہت مشکل ہے۔ صحیح، بہت مشکل۔ تو سر مجھے ایک چیز بتائیں، ہم نے ہمارے ہمسائے ملکوں کے ساتھ بہتر کیوں نہیں تعلقات کیے، ٹریڈ کیوں نہیں کی؟ آج بھی ہم یورپ کی بات کر رہے ہیں تو ادھر بہت پالیسی نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، کوئی بھی وزیر خارجہ آیا ہے اس نے کوئی ہمسائے نہ انڈیا کے ساتھ، نہ افغانستان کے ساتھ، نہ ایران کے ساتھ، بتائیں کس کے ساتھ؟ کسی کے ساتھ ہمارے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں، اس لیے ہم پیچھے ہیں، اس لیے ہماری کرنسی پیچھے ہے، اس لیے ہم تو پھر ہمیشہ سے دشمن ملک کہتے ہیں۔ آج افغانستان بھی تو اسلامی کنٹری ہے، ایران بھی ہوتا سر ان کے ہندوستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، سعودی عرب ان کے ساتھ ٹریڈ کرا، یو اے ای کرا، بالکل کرنی چاہیے، ایون انڈیا کے ساتھ بھی کرنی چاہیے، افغانستان کے ساتھ کرنی چاہیے، ایران کے ساتھ کرنی چاہیے، ہر اب میں کہوں گا تو یہی مجھے کوئی پکڑنا نہیں، ڈر آتا ہے۔ نہیں ہم تو سر بہتری کے لیے کام کریں نا، کہ اگر بزنس مین خوش ہوگا ملک کا پھر ہی ترقی ہو، بزنس مین خوش ہو، ہر بندے کو خوش ہونا چاہیے، بزنس مین کو تو اگر بزنس کمائے گا تو وہ ٹیکس دے گا زیادہ سے زیادہ، اگر وہ نہیں کمائے گا تو کہاں سے دے گا ٹیکس؟ پھر تو ہمیں وہ جو ہے وہ کٹورا لے کے باہر ہی جانا پڑے گا، کوئی ہماری ہیلپ کرے گا۔ پکڑا ہوا ہے ہم نے، کب سے پکڑا ہوا ہے، آپ کو بھی پتا ہے۔ آپ تو سر آئی ایم ایف نے بھی نئی شرطیں لگا دی ہیں کہ اب جو ہے آپ کو 17% جو جی ایس ٹی ٹیکس اور جی ایس ٹی مزید لگا رہے ہیں ہر چیز پہ، پہلے بھی جی ایس ٹی، دیکھیں سب سے پہلے سورس پہ لگتا ہے، پھر ڈسٹریبیوٹر پہ لگتا ہے، پھر ریٹیلر پہ لگتا ہے، ہمارے پاس تو 4-5 دفعہ جی ایس ٹی لگ کے جو کنزیومر ہے وہ پتہ نہیں کتنے پرسنٹ دیتا ہے، 18 کو آپ ٹرپل کر لیں، 4 گنا کر لیں، 100% وہ دیتا ہے۔ تو کیا سمجھتا ہے یہ جو نئی گورنمنٹ آئی ہے کوئی لگتا ہے بہتر کرے گی، کیونکہ آپ تو اس کا پہلے بھی ٹنڈیور دیکھ چکے ہیں؟ یہ میں ایک ہی لفظ بولوں گا، نلائک گورنمنٹ بس۔ چلیں بہت شکریہ، تھینک یو۔ بات کریں گے جی آپ، السلام علیکم، کیا نام ہے جی بھائی آپ کا؟ اس طرف کر لیں جی تھوڑا سا، محمد عمران۔ عمران صاحب کیا کرتے ہیں؟ اس سے ہمارے ملک میں آوارہ ہی ہوں۔ اچھا، اسٹڈی کی ہوئی ہے آپ نے؟ بس 7-8۔ ٹھیک ہو گیا۔ سر مجھے یہ بتائیں، اگر ہم بات کریں بزنس کی، آج بات کر رہے تھے کہ اگر دیکھا جائے، آپ کس جگہ سے بلانگ کرتے ہیں پہلے تو یہ بتائیں؟ میں ملتان سے ہوں۔ ملتان سے؟ سر آج ہم نے ایک نیوز سنی کہ دنیا کے جو ڈفرینٹ ملک ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ریلیشن اچھے کر رہے ہیں اور ایک دوسرے سے سیکھ رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں پاکستان نے آج تک کیوں نہیں سیکھا؟ ہمیشہ جو ہے ہم نے بلیم ہی کیا لیکن کسی کی پالیسیاں اڈاپٹ نہیں کی، کیا آپ کو نہیں لگتا تھا کہ ہمیں اپنے ہمسایوں سے دیکھ کے سیکھنا چاہیے تھا، جیسے افغانستان ہے، انڈیا ہے یا ایران ہے، تاکہ ہم بہتر کر سکتے ہیں؟ دیکھیں نا بھائی، بات سچی ہے لیکن بات کڑوی ہے۔ اب ہر ملک کو پتہ ہے ہمارا کہ ہم چور ہیں، آپ کو پتہ ہے چور سے کوئی ریلیشن نہیں رکھتا، بات یہ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ نے ایک بات بولی کہ ہر ملک کو پتہ ہے کہ ہم چور ہیں، یہ ہمارے اپنے سیاستدانوں کی غلطی تھی یا اس کے پیچھے بھی ہم انڈیا کو یا امریکہ کو بلیم کریں گے کہ انہوں نے ہمارے اوپر یہ الزامات لگا دیے اور ہم چور بن گئے؟ دیکھیں نا جس طرح کے ہمارے کام ہیں، جس طرح کے ہمارے کرتوت ہیں، ٹھیک ہے، اسی طرح کو سب کو پتہ چل جاتا ہے۔ دیکھیں نا، اب ہر ملک کو پتہ ہے کہ مہنگائی ان کی کہاں سے کہاں چلی گئی ہے، اب روزگار نہیں ہے، سب کو پتہ ہے لوگوں کے گھر نہیں ہیں، حالانکہ میں نے تو ایسی جگہ بھی دیکھی ہے جہاں تک واش روم نہیں ہے، کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، سڑکوں پہ لوگ پڑے ہوئے ہیں، ایسی قوم کے ساتھ کون ریلیشن رکھنا چاہتا ہے؟ ہر بندہ یہی کہتا ہے کہ بھائی ان سے جتنا دور ہیں اتنا صحت کے لیے بھی اچھا ہے، ملک کے لیے بھی اچھا ہے۔ یہ چلے جاتے ہیں پیسے لینے، ادھار لینے، ابھی ہمارا ملک ایسا ہے، یعنی کہ پھر اس کا مطلب ہے آپ نے کہا کہ جتنا جو ملک سوچا کہ ان سے دور لیں گے ہمارے لیے اچھا ہے، تو پھر ہمارے پولیٹیشین یہ کیوں نہیں کرتے کہ ریلیشن بہتر کر کے ٹریڈ کی بات کر سکے یا ان سے سیکھ سکے؟ ہمیشہ جب بھی جاتے ہیں ہم پھر قرض مانگنے چلے جاتے ہیں۔ لیکن بھائی آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے، اس سے یہ ہے کہ ذرا آپ دوبارہ سوال یہ رپیٹ کریں۔ سر میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ ہم قرض مانگنے چلے جاتے ہیں، تو ہم دوسرے ملکوں کی پالیسیوں سے سیکھتے کہ انہیں کہ جیسے انہوں نے بزنس کو ڈیولپ کیا اس کو ڈیولپ کریں تاکہ مطلب محتاج نہ ہو جائے آئی ایم ایف ہو یا جو بھی ورلڈ بینک ہو۔ اگر مثال کے طور پہ ہمارے حکمران چلے جاتے ہیں ترکی میں، ترکی کا صدر اس کو کیسے وہ دے گا قرض؟ ان کو پتہ ہے اس نے دینے تو ہے نہیں مجھے، یہ لندن چلا جائے گا، امریکہ چلا جائے گا،
कोई कहीं चला जाएगा, कोई कहीं चला जाएगा, इनका एक नहीं पता ये आज ये हुक्मरान है, आज ये वज़ीर आज़म है, कल ये ना हो, इनका तो इतना भी इतबार नहीं है, इसलिए इनको कोई नहीं देता। ये जहाँ भी चले जाएँ, चाइना भी, चाइना का भी आपने सवाल सही किया, चाइना का भी अब पता चल गया है, उसने एक पर्दा रखा हुआ है अभी तक वो दोस्ती के नाते पे, क्योंकि वो उसका दुश्मन मुल्क है इंडिया, वो कहता है जी चलो भी वो इंडिया मेरे ऊपर ना हंसे, सिर्फ एक पर्दा उसने रखा हुआ है, लेकिन अंदर ही अंदर से वो भी कहता है वो कौन सा टाइम वो ये मेरे मेरे मगर से पंजाबी मिसाल है मेरे मगरों लाई है। तो मुझे ये बताएं, आज हमने एक न्यूज़ सुनी कि तालिबान जो है इंडिया का कुछ डेलीगेशन, ठीक है, वो गवर्नमेंट के वहाँ पे गए तालिबान में, और तालिबान ने उनकी गवर्नमेंट को ना मतलब तारीफ़ की और कहा कि हम मतलब तालिबान जो चाबहार के अंदर एक मतलब ईरान के अंदर एक पोर्ट है, जैसे हमारे ग्वादर पोर्ट थी, वहाँ पर तालिबान भी रेस्ट कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि हमारे बिजनेसमैनों को सिखाएं ताकि जैसे आपने तरक्की की हम भी सीख सकें। तो क्या समझते हैं 40 साल वो जंग में रहकर सीखे, मतलब जो है वो बांग्लादेश हमसे लहदा होकर सीखे, तो फिर हम पुलिसियों को क्यों नहीं सीख रहे? सबसे मेन चीज़ तो ये है ना कि बार बार वही मतलब जो है, चाहे वो वज़ीर ख़ारजा की बात की है, किसी की बात की, बार बार रिपीट होता है, फिर भी सीख के तरक्की मुल्क की तरफ लेके नहीं जाते। क्योंकि वो मैंने सबसे पहले जो बात की थी कि वो चोर नहीं है, हम चोर हैं। मैंने मेरे अगर लग गया है ना 10,000 रुपया, तो मैंने कहा यार मैंने सुबह 20,000 कहीं से ना कहीं को करना है, क्योंकि अगर मेरे पास 10,000 लग गया है ना, तो मैंने अगर सोचना है साथ वाले का, यार इसके घर में खाना नहीं है, इसके बारे में अगर हमदर्दी पैदा करेंगे तब हमारा मुल्क पैदा तरक्की करेगा। ऐसे नहीं होता। वो हमारे शहबाज शरीफ ने एक बात कही थी कि मुल्क तरक्की ऐसे नहीं करते, उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन हमारे शहबाज शरीफ भी, वो भी हैं, वज़ीर आज़म साहब हैं, नवाज शरीफ भी रहे हैं, इमरान खान साहब भी रहे हैं, लेकिन इन सब से मुझे नहीं लगता कि हमारा मुल्क जो है ना वो तरक्की करे या तरक्की वाले रास्ते पे चले। हाँ एक मेरा वो है, मेरा एक वो है आखिरी क्वेश्चन, ये जवाब ये है कि हमारे मुल्क में, मैं ये लफ्ज़ बड़े शर्म के साथ कह रहा हूँ, तैयब इरदगान जैसा कोई लीडर आ जाए तो वो आगे हमारे मुल्क को, किसी भी मुल्क से आप सीखें, हमारी मिसालें सामने हैं, ठीक है, बांग्लादेश की, उसके बाद इंडिया की, अफगानिस्तान 40 साल जंग में रहा, जैसे तरक्की करते जा रहे हैं, तो देख के सीखना चाहिए, शायद फिर कुछ बेहतर हो जाए, कि जैसे उन्होंने पुलिसियाँ बनाई, कुछ देख के सीख। देखें भाई, देखने से कुछ नहीं होता, करने से होता है। मैं बिल्डिंग बनवा लूँ, बिल्डिंग फैक्ट्रियाँ बनवा लूँ बाहर मुल्क में, तो मैं मुल्क का क्या होगा? ऐसे थोड़ी होता है। अब मुल्क में लेके आए सबसे पहले, तो फिर ही बेहतर हो सकता है। सबसे पहले मुल्क में ये, मैं देखे ना भाई, आपका टाइम भी कीमती है, आपका टाइम भी कीमती है, और मेरा भी सवाल ये है, इस तरफ मैं टॉपिक आपको बता देता हूँ, इस तरफ आ जाए जरा पापा। देखे ना, ये जो अब पैसे चल रहे हैं, ये जो पैसे, अब ये पैकेज जो है, ये इसी साल का पैकेज, ये जो राशन वगैरह चल रहा है, ये चल रहा है, वो चल रहा है, या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट वाले हैं, भी 9,000 रुपया 10,000 रुपया भी हमने देना है एक औरत को, ठीक है यार, इनको अगर टोटल कैलकुलेशन लगा लें तो ये कितने डॉलर बनते हैं, कितनी कैश, कितनी अमाउंट इकट्ठी होती है। अगर हम उसी अमाउंट को अब एक घर को दे दिए हैं, उसने राशन पानी ले लिया, वो खाता उसका ख़त्म हो गया, ठीक है, उसने क्या करना है फिर? वही के वही बाहर, वही रोडों के ऊपर। अगर वही पैसा अगर एक मोहल्ले के अंदर या एक इसके अंदर कोई फैक्ट्री या मिल्स वगैरह लगा लें, बहुत तो बड़ी बात है ये। वो कितनी घरों का सिस्टम, और उसकी सबसे बड़ी मिसाल बांग्लादेश है, उन्होंने हर घर घर के अंदर फैक्ट्री लगाई और आज वो जैसे तरक्की करते जा रहे हैं। हाँ जी, ये होती हैं चीज़ें तरक्की करने की, ये नहीं होती कि किसी को अगर 10,000 रुपया 8,000 रुपया दे दिया है, उसने क्या किया है? नवी ले आके दे सकते हैं, और तो कुछ नहीं कर सकते। इस तरफ आग कह दो भाई, करी चोर, करी मेरी किथे गई, दे मेरी करी वापस, तेरी मेहरबानी। ये नहीं है यार, करी दे मेरी वापस, टॉपिक टुपकड़ा में सुना, मैं करी दे मेरी वापस, तेरी मेहरबानी यार, यार मेरे को करी ले तू, मेरे को और मेरी करी दे भाई वापस, और मेरी करी दे यार, तुम नाम और करी दे, हाथ टूट गया वेला यार, यार करी दे करी वापस दे साड़ी, और यार करी दे यार, सारा कुछ नहीं, मैं कहना पैसा तेन मुल्क दो मिनट पाए जरा टॉपिक सुन लो, उसके बाद कैसे है भाई जन, थोड़ा सा इस तरफ आ जाए, बता दें टॉपिक, मैं टॉपिक आप वीडियो ऑन करो, वीडियो ऑन करो, आ जाए थोड़ा सा आगे, आ चैनल क्या आपका? मेरा पीपल टीवी इंटरनेशनल चैनल है मेरा, ठीक है। मुझे सर ये बताएं, आज इंटरनेशनल टॉपिक की बात कर रहे थे, अफगानिस्तान इस्लामी मुल्क है जी? अफगानिस्तान की अगर बात की जाए, इस्लामी मुल्क है ना जी? हाँ जी। ईरान भी इस्लामी मुल्क है जी? जी सर। अगर हम इस्लामी मुल्कों की बात करें, तो इस्लामी मुल्क डिफरेंट मुल्कों के साथ मतलब जो है रिलेशन भी अच्छे कर रहे हैं, और सीख भी रहे हैं, और उनको कह रहे हैं कि हमें जो आपने पॉलिसी हम नहीं हमें भी सिखाएं, तो हम तरक्की करेंगे। तो पाकिस्तान की अगर बात की जाए, रिपीटली हमारे पॉलिटिशियन रिपीट होते, तो हम पुलिसियों से देख के सीखते हैं, क्यों नहीं? क्या ऐसे मतलब हमारी जो पुलिसियों के अंदर मतलब कमी रह जाती है, जो हम पीछे से पीछे आते जा रहे हैं?
बस ये लोग ना ध्यान नहीं देते, बस बातें बड़ी सुनते हैं, बातें बड़ी करते हैं, लेकिन उस तरफ जाते नहीं हैं। अगर ये उस तरफ सोचें, उस तरफ जाएं, उस तरफ टर्न करें, उस वे पे चलें, तो इनका क्या बुरा है? कोई बुरा तो नहीं है। वही ना कि अगर हम किसी की पॉलिसियों से देख के सीखते हैं, इंडिया से हम लैदा हुआ है, बांग्लादेश हमसे लैदा हुआ, जैसे तरक्की की, या अफगानिस्तान 30 साल जंग में रहा, तो आपको नहीं लगता था कहीं ना कहीं हमें हमसायों से देख के सीखना चाहिए था? हाँ जी, अपना इंडिया देख लें आप जो उनका, लेकिन इंडिया का आप नाम ले, क्योंकि जो भी यहाँ पे नाम लेता है या तो उसको गद्दार बोल दिया जाता है या ये बोला जाता है वो तो हमारा दुश्मन मुल्क है, तो क्यों फिर उनकी अच्छी पोजीशन से क्यों नहीं सीखते? नहीं, जो अच्छा है उसको अच्छा ही कहेंगे, उसको बुरा तो नहीं ना कहेंगे। यहाँ पे तो मेजोरिटी यही है, आज भी हमारे सियासतदान कभी कश्मीर की बात कर रहे होते, कभी हमारे ही लोग कह रहे थे कि हम इंडिया के साथ जंग करेंगे। हाँ चले, ये है, मैं इंडिया की ज़्यादा तारीफ नहीं करता, लेकिन इतना कर सकता हूँ कि हम उसकी मिसाल दे सकता हूँ कि वो हमारे से कितना आगे निकल गया हुआ। सर इसका मतलब तो ये है कि मिसाल हमेशा उसकी दी जाती है जो अच्छा काम कर रहा होता है। जी जी, तो ये मैंने आपसे सवाल इसलिए किया सोच चेंज करने के लिए, क्या आपको नहीं लगता था कि चाहे वो इंडिया है, चाहे वो अफगानिस्तान है, कोई भी मुल्क है यार, कोई अच्छा कर रहा है तो उसकी पॉलिसियों से देख के सीखे, हमेशा आपको दुश्मन मुल्क, अब जो जंग है वो इकोनॉमी की जंग है, मौशियत की जंग है, हमें देख के सीखना चाहिए जो हमारे मुल्क के हालात हो चुके हैं। बिल्कुल ऐसी है, देखना चाहिए, सीखना चाहिए उससे जो मुल्क के हालात हो गए हैं। क्योंकि मेरा आज का टॉपिक भी यही था, आपने इंडिया की बात करी थी, टॉपिक भी यही था कि अफगानिस्तान में इंडिया के डेलीगेशन गए, उन्होंने अफगानिस्तान ने उनकी तारीफ की है गवर्नमेंट की, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आप तरक्की करें, तो अब हमारे मुल्क में जो बिजनेसमैन है उनको भी सिखाया ताकि हम बेहतर हो सके, तो फिर हम क्यों नहीं दूसरे मुल्कों से सीख सकते सर? बस हमारे एक तो हुक्मरान थोड़े से ऐसे हैं जो हमें वो सपोर्ट ही नहीं करते, आवाम को सपोर्ट ही नहीं करते। हर बंदे के अंदर टैलेंट है, हर बंदे के अंदर काबिलियत है जो आगे जा सकता है, लेकिन वो सपोर्ट करें, कोई प्लेटफॉर्म ऐसे बना दें जिससे हम कर आगे हम जाएं, आगे बढ़ें, लेकिन वो नहीं करने देते हमें। चले, हमारे पास इतने वसाइल नहीं, हम घर का राशन पानी पूरा करेंगे, हम अपने वही ना घर का राशन पानी पूरा करें या एजुकेशन पे या टेक्नोलॉजी पे काम करें, यही चीज़ है। क्योंकि जब मेड इन पाकिस्तान बनाएंगे, टेक्नोलॉजी पे काम करेंगे, तो ही हम तरक्की कर सकते हैं। जी जी, बिल्कुल ऐसी ही है। अगर आप बात सुने, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू जी, थैंक यू सो मच। मुझे ये बताएं, थोड़ी सी लड़ाई चल गई थी, घड़ी का क्या मामला है जी? वो मुझे शो कर रहा था बेसिकली तरीके इंसाफ का। अच्छा, वो उस लेवल पे बात कर रहा था। क्या समझते हैं सर, आपको नहीं लगता था कि ये जो हम लड़ते हैं, सबसे पहले हमें एक नेशन बन के सोचना चाहिए था, अपने मुल्क का सोचना चाहिए था? यार देखे ना, अब इसी मिसाल पे आ जाते हैं, इसी मिसाल पे, पहले तो मैं ये आपको कहूँगा वो वाला क्लिप ना चलाएं, इसी मिसाल पे आ जाते हैं। ये देखे ना, अब दो तीन ने तमाशा देखा है, ठीक है, इन जितने भी हुक्मरान है ना, इनने सिर्फ तमाशा बनाया हुआ हम लोगों का, किसी को किसी की फिक्र नहीं है, सबको सिर्फ अपने अपने पेट की लगी हुई है। वो कहता है मैं लूट के खा लूँ, वो कहता है मैं लूट के, यार और एंड पे ब्लेम किस पे आता है? अवाम पे तो ब्लेम आता ही आता है, एंड पे अमेरिका पे या इंडिया पे ब्लेम आता है कि आप इन्होंने आपके मुल्क। हाँ जी, ऐसा ही है, ऐसा ही है, ऐसा ही, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। सर क्या देखते हैं ये, जैसे भाई का मैं इंटरव्यू ले रहा था, ये वाले भाई, उन्होंने कहा कि जैसे हिंदुस्तान ने तरक्की की, ठीक है, या बांग्लादेश ने तरक्की की, हमें उनसे देख के सीखना चाहिए, तो क्या कहना चाहते हैं, क्या मतलब ये गलत है? मैं बताता हूँ भैया आपको, क्योंकि देखिए ना, अगर अमेरिका ने तरक्की की या इंडिया ने तरक्की की, उन्होंने ना जर्नल कर्नैलों को ना, उन्होंने वो प्लाट्स, ये सरकारी ज़मीनें नहीं दी, उन्होंने जिसके पास जितनी पड़ी हुई थी ना, जितनी जगह है थी, उन्होंने वहाँ पे फैक्ट्रियाँ मिलने, रोज़गार के बारे में सोचा है। आपने अंबानी साहब की शादी पे देखा, जैसे बिल गेट्स आया, दुनिया की बड़ी बड़ी पर्सनैलिटी आई अंबानी, मुकेश अंबानी साहब की शादी पे, जैसे वो आप आया, तो इसका मतलब ये था कि वो बिजनेसमैन नहीं, अकेले उनके मुल्क के अंदर फैक्ट्रियां या मतलब और बहुत सी बिजनेस चीज़ें आनी जो मुल्क तरक्की कर सकता उनका। यही तो बात है ना भाई, अगर हमारे घर में खाने के लिए कुछ होगा तो हम खुशहाल होंगे ना, जब हमारे घर में खाने के लिए भी कुछ नहीं होगा तो हम कहाँ से खुशहाल होंगे? हमारे हुक्मरान, फिर वही बात आ जाती जो पहले मैंने की, जब हमारे हुक्मरानों को इस चीज़ के बारे में नहीं सोचा, और ना ही उन्होंने सोचना है, नहीं सोचना इस पाकिस्तान के अंदर किसी हुक्मरान ने ऐसा नहीं सोचना, क्योंकि उसको पता है कि अगर ये तो पढ़ा लिखा तबका बन जाएगा, ये एक बाशऊर तबका बन जाएगा, अगर उन्होंने ये ऐसे काम तरक्याती काम करने हैं तो जो है ना हमारे साथ उठ के ये बात करने के लायक हो जाएंगे। अब तो ये कीड़े मकोड़े, इनको रगड़ी जाओ बस, जो करते करते बात सुनेगा। सर आज हमारी आप भी ज़रा बात आ, मैं इसलिए बात करना चाहता हूँ, आप भाई हैं ताकि हम ही हैं जिन्होंने मुल्क को बेहतर करना है। आज भी हमारी मेन स्ट्रीम मीडिया इस पे तो बात कर रही होती है कभी कि इंडिया के अंदर जो बिजली इतनी, हमारी मेन स्ट्रीम मीडिया, ये जो मेन हाँ जी मीडिया, दुनिया न्यूज़ हो गई, एक्सप्रेस हो गई, ठीक है, वो इस पे तो बात करती है कि आज इंडिया के अंदर मतलब जो बिजली का यूनिट इतना है, आज वहाँ पर महंगाई मतलब इतनी कम है, बांग्लादेश में इतनी कम है, तो वही मीडिया जो है वो उनके खिलाफ ही बात कर। आपको नहीं लगता था कि हमें देख के सीखना चाहिए, अगर वो तरक्की करें जैसे आपने ही इंडिया की मिसाल दी, तो हम भी उनसे देख के सीख सकते हैं? जो बड़े बड़े मीडिया वाले हैं, वो क्या क्या सवाल करते हैं? मैं इसका जवाब देता हूँ।
देखिए ना भाई, आप मीडिया हमारा हमारे कानून और नीति के मुताबिक ये आज़ाद है, ऐसा ही है ना, आप मानते हैं इसी, लेकिन उसके बावजूद नहीं है, उसके बावजूद नहीं है। अब देखें ना, जितने भी हमारे चैनल हैं, कोई नून लीग के साथ है, कोई तरीके इंसाफ के साथ है, उस मुल्क के साथ कोई नहीं है, नहीं है, सिर्फ नाम जुड़ा हुआ है, आज़ाद हमारा मीडिया है, लेकिन नहीं है, वो किसी ना किसी के साथ जुड़े हुए हैं। अब देखें ना, नून लीग वालों के साथ कितने वो हैं, चैनल हैं, वो उनके साथ जुड़े हुए हैं, कुछ चैनल ऐसे हैं जो तहरीक इंसाफ के साथ जुड़े हुए हैं, तो वो ऐसे थोड़ी होता है, सही, ऐसे नहीं है। सर मुझे ये बताएं, लास्ट सवाल करके टॉपिक ख़त्म करूँगा, लंबा होता जा रहा है। यहाँ पे लोगों के अंदर एक हमेशा से बचपन से आप भी सुनते हैं, जब भी हिंदुस्तान का नाम इंडिया का नाम लिया जाता है तो हमेशा हमारे जहन के अंदर हम यही सोचते हैं शायद वो दुश्मन मुल्क है, तो आखिर पर ये दुश्मनी है किस चीज़ की? कुछ नहीं है, ये हम लोगों ने बनाई हुई है। सबसे पहले जो मसला कश्मीर, ठीक हो गया, मसला कश्मीर है, हमने कश्मीर के लिए सर क्या किया? हमने कश्मीर, हमारे पास जो अपना कश्मीर है, हम जितना कर सकते थे हमने किया, उधर हमारी माओ बहनों ने सुकून पाया, क्या क्या किया, अब रेप तक उनके हो गए, क्या क्या हो गया सर? वो आपने जाकर खुद देखा? हम जा नहीं सकते, हम तो खुद डरते हैं, हमने सिर्फ नारे लगाए हैं, वही तो चीज़ है ना, अगर नारे लगाए हैं, क्या क्या है कश्मीर के साथ, क्या हुआ है कश्मीर के साथ? आप मुझे ये बताएं, हमारे पास जो अपना कश्मीर है, वही लोग कहते हैं कि यार शायद जो है हम इस कश्मीर के अंदर जो बिजली या सारी चीज़ें इतनी महंगी मिल रही है, शायद जो मतलब वहाँ के लोग हैं वो फैसिलिटीज़ से ज़्यादा मतलब फैसिलिटीज़ ले रहे हैं, क्योंकि क्योंकि सर मैंने ही ये वीडियो देखी है, जो आपने वीडियो देखी कि वहाँ पर जुल्म हुआ, उसके उल्ट मैंने भी ऐसी वीडियो देखी है कि वहाँ का कश्मीर के 2-2, 3-3 लाख मुसलमान जो है वो तारीफ़ कर रहे हैं कि यार हम आज जिस जगह पर हैं, हिंदुस्तान ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। हाँ जी, ऐसे ही है। तो फिर हमारे मतलब मैं यार सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि मतलब जो कश्मीर का आपने नाम लिया, कि सबसे पहले उस कश्मीर की बात छोड़ के अपने मुल्क के अंदर जो हालात थे, बलूचिस्तान हमारा जो सिंध था, हमारे पास जो कश्मीर था, हमारे जो पंजाब की आवाम थी, इसको फैसिलिटेट करते, अपने मुल्क को बेहतर लेके जाते, उसके बाद चाहे जिसकी मर्ज़ी बात करते, पहले जो भी होना पहले अपने मुल्क। मुझे ये बताएं, अगर आपके घर में कोई प्रॉब्लम हो तो आप सबसे हम साए, आप सबसे पहले मुझे देखेंगे, अपने घर को देखें? पहले अपने घर को देखूँगा, बाद में दूसरे को जाकर देखूँगा। सबसे पहले जो है ना, आपके आ जाते हैं, पहले आपका अपना घर बार आ जाता है, फिर माँ बाप आते हैं, फिर रिश्तेदार आते हैं, फिर आपके अपने जो रिश्तेदार हमसाए, हमसायों के बाद आपकी बाहर की दुनिया। तो हम जो है पहले ही वो बाहर की दुनिया की बात कर रहे होते हैं, पहले ही बाहर की दुनिया के, लो जी कोई वीडियो आई है नेट पे, कमेंट्स हम कर रहे हैं, क्या क्या कर रहे हैं, उनके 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 इमेजिनेशन में पहुँच गए हैं, पूरा उनके फोन में पहुँच गए हैं, लो जी उसको मैसेज कर रहे हैं, तहकीक नहीं की लेकिन इमेजिनेशन में पहुंच जाते हैं, इमेजिनेशन में पहुंच जाते हैं, लो जी यार ऐसा नहीं होना चाहिए था, उसने शादी कर ली, दिल दुखा आसाना जवेद, और वो कि मतलब जिस एजुकेशन पे या जिन चीज़ों पे फोकस करना चाहिए मुल्क की बेहतरी के लिए, उधर फोकस नहीं करते और उल्टी चीज़ों की तरफ हमेशा, इसी वजह से मुल्क तरक्की नहीं कर पा रहा। हमें ज़रूरत नहीं है कि हम हुक्मरानों से ही पैसा लें, हमें मैं अपने क्या कहते हैं कमाता हूँ, मैं लोगों को हेल्प भी करता हूँ, अपने काम करते हैं, मैं अलमरा में एज अ म्यूजिक डायरेक्टर सिंगर हूँ। ठीक हो गया, यानी कि यही है कि आर्ट्स के ऊपर काम कर रहे हैं, खुद भी बेहतर कर रहे हैं और लोगों को आगे से मतलब गाइड भी करते हैं ताकि वो भी बिजनेस कर सके, अपना मतलब जो भी है आगे बेहतर कर सके मुल्क। मैं गाना भी सुनाना चाहूँगा, सुना दे, दो लाइन का सुना दे, कोई कोई ऐसा गाना सुनाए कि जिससे मतलब सारे मुल्कों के साथ तल्लुकात अच्छे हो सके, चाहे वो अफगानिस्तान है, चाहे वो हिंदुस्तान है, चाहे वो ईरान है, क्योंकि सब बॉर्डरों के साथ हमारे मसले रहे, तो कोई ऐसा गाना सुनाए कि हम सायों के लिए प्यार का कोई पैगाम हो। इंडिया का ही गाना सुना सकता ताकि इंडिया को थोड़ी सी खुशी, उनके दिल में थोड़ा रहम आ जाए हमारे लिए, कि यार चलो माफ़ कर दें इनको, हालांकि हमने कोई गलती तो की नहीं, कुछ किया तो है नहीं। तू ही है आशिकी, तू ही आवारगी, तू ही है जिंदगी, तू ही जुदा, तू इब्तिदा मेरी, तू इंतहा मेरी, तू ही मेरा जुनून, तू ही है जहां। चले बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी, ये आपने रिप्रेजेंट किया है हिंदुस्तान के लिए। सर वो कैमरामैन खड़े हैं, उनसे बात कर रहे हैं। जी जी, बस आपके सामने मुल्क का ये बस हम जो है ना, पठान साहब भाई बात सुने, जी हम सिर्फ मुल्क के लिए दुआ कर सकते हैं, दुआ करें और बेहतरी के लिए, बेहतरी के लिए काम करें, हम अपने गरीबान में झांकते नहीं, दूसरों की हमें फिक्र पड़ी हुई है, कश्मीर की और फलस्तीन की और बाकियों की, बस बैंड पे। सर सबसे पहले आपके पास अपना खैबर पख्तूनख्वा है, पेशावर है, बलूचिस्तान, हमारे मुल्क का ना, मैं आखिर में बस यही कहूँगा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कैसे हैं जी? शुक्र अल्लाह का। किस जगह से सर आप? मैं केपीके से हूँ। केपीके से है हमारे भाई है। मुझे ये बताएं सर, आज हम जिस टॉपिक पे बात करें, आप भी केपीके से हैं? स्टूडेंट है जी आप लोग या बिजनेस करते हैं? हम बिजनेस करते हैं। आप भी बिजनेस करते हैं? स्टूडेंट हूँ मैं। स्टूडेंट है, जरा इस तरफ आ जाए आप भी।
सर आज आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं ना, टॉपिक ये है, टॉपिक सुन लें कि आज मतलब जो है ना वो अफगानिस्तान की बात कर रहे हैं कि अफगानिस्तान जिस तरह तरक्की कर रहा है 40-30 साल जंग में रहा, पाकिस्तान ने तो उसके साथ भी बिगाड़ दी, इंडिया के साथ ख़राब है, ठीक है, ईरान के साथ ख़राब है। तो आज अफगानिस्तान के अंदर मतलब आप जाकर न्यूज़ भी सुनेगा कि इंडिया के कुछ डेलीगेशन आए थे, उनकी गवर्नमेंट से गए थे, तो अफगानिस्तान ने उनकी बड़ी तारीफ़ की और उन्होंने कहा कि आप बिज़नेस के लिए काम करें, हमें भी बेहतर करें, मतलब जैसे चाबहार पर ईरान में वो काम करें ताकि हम तरक्की कर सकें। तो क्या कहना चाहेंगे कि वो 40 साल जंग में रह के तरक्की करेंगे, इंडिया से हम लैदा हुए तरक्की करके, बांग्लादेश तरक्की कर गया, ईरान तरक्की कर गया, तो हम सर फिर क्यों नहीं सीख पा रहे? आज भी हम लड़ने में मसरूफ है, कभी कश्मीर की बात करते, अपने खैबर पख्तूनख्वा की बात नहीं करते, पिशावर की बात नहीं करते, बलोचिस्तान की बात नहीं करते कि जो हमारे मुल्क में इशू है उनको बेहतर करें, अपने लोगों को फैसिलिटेट कर सके। नहीं, ऐसी बात नहीं है, बात यह है ना कि अल्तरासला हमारे जो हुक्मरान है ना वो गलत है, जो देख लेना अब इमरान खान है वो बहुत हैवी था, जो ये गंजे आए हैं ऐसे कर सकता हूँ बात के नहीं। सर मुझे लगता है कि मतलब ठीक है कोई गलत करता है, ठीक है हम मतलब उसको क्रिटिसाइज़ करना चाहिए, लेकिन पॉजिटिव क्रिटिसाइज़ करना चाहिए कि हमारे वो मतलब प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, ठीक है चाहे वो इमरान खान है, जो भी रिस्पेक्ट होती है, लेकिन मेन चीज़ ये हाँ। हम अपने मुल्क का सोचते हैं, जब हमारा मुल्क तरक्की करेगा तो सही है, जड़ा मर्जी है हुक्मरान आवे हमारा मुल्क के लिए सोचते हैं। सर यही तो बात कर रहे हैं ना, चाहे इमरान खान है चाहे कोई पॉलिटिशियन आए, जो मुल्क के लिए बेहतर करे, भूल के लिए तो बेहतर कोई भी नहीं सोचता। सर मैं देखिए, अगर आप इमरान खान को पसंद करते हैं ना, ठीक है, अगर आप करते हैं अगर वो अच्छा कर सकते हैं तो हमें वही चाहिए कि अगर वो मुल्क को बेहतर कर सकते हैं तो वो है, जो बेहतर कर सकते हैं वो है। तकलीफ नहीं, हम एक का नहीं सोचते, हम सारा दुनिया का। सर हमें हमें सिर्फ ये सोचना चाहिए कि अफगानिस्तान की बात की जाए, 40 साल जंग में रहे सर, आज आपके सामने तरक्की कर रहे हैं, उनकी करेंसी ने जैसे बीट किया, कम से कम 10 साल पहले गए हो अफगानिस्तान, ठीक है, तो अभी उस कमल थोड़ा जी इस तरह बात जी 10 साल पहले मैं क्यों उसका अलग कोई और जैसा था, अभी जब मैं सुन रहा हूँ उस इलाका सुन रहा हूँ तो हमारे मुल्क से भी अच्छा तरक्की करते, किस वजह से उसका हुक्मरान अच्छे, जब हमारा बड़े ठीक हो जाएगा तो हमारा काम भी सही हो। क्या समझते हैं अफगानिस्तान के हिंदुस्तान के साथ देखा जाए, ईरान के साथ देखा जाए, बाकी मुल्कों के साथ तल्लुकात बड़े अच्छे चल रहे हैं, ट्रेड भी कर रहे हैं, क्यों उनसे देख के नहीं सीखते कि यार वो भी तो तरक्की कर रहे हैं, तो फिर हम क्यों नहीं देख के सीखते, क्या गलत है? हम ये नहीं सीखते, बात सुनो, जो मुल्क तरक्की करते हैं उसका हर मुल्क उसका सेट देते हैं, ठीक है, जब हमारा मुल्क थोड़ा तरक्की कर देते ना तो फिर हमारा हमारे पीछे सा रहेगा, ठीक है, हम उसका पीछे नहीं भागे। आप ऐसा क्या समझते हैं अफगानिस्तान के साथ जो हमारे इशू चल रहे हैं, क्या समझते हैं? आपको नहीं लगता था कि यार हमें उनके साथ बैठ के बात करनी चाहिए, जो हमारे पॉलिटिशियन लंदन अमेरिका जाते हैं वो अफगानिस्तान भी जाते हैं, वहाँ पे बैठ के बात करते, जैसे देखे ना इंडिया का डेलीगेशन गया, आपको नहीं लगता था कि पाकिस्तान को भी जाना चाहिए था उनके साथ बात करते, तरह के रिलेशन अच्छे यार होते? हाँ, हमारा मुस्लिम मुल्क है वो भी, ये भी है, दोनों का भाई वाली बन सकते हैं, ठीक है, ये बैठ के बात करोगे तो काम सही हो जाएगा ना, ये तो करना पड़ता है ना, हम दोनों बहन भाई है या वो भाई है, ये हम ये बहन है, वो कोई फर्क नहीं पड़ते, हम मुसलमान है, ठीक है, वो भी हमारा भाई है, हम भी उसका भाई है, ठीक है, हम भी उसका साथ देना चाहिए, वो भी हमारा साथ देना चाहिए। बिल्कुल सर, सर मुल्क बेहतर होगा तो तरक्की होगी और आम आवाम खुश होगी, आवाम जब खुश होगा जब हमारा मुल्क तरक्की शुरू करेगा, ठीक है, हमारा खुद किसी बंदा कोई मजबूरी होती है किसी का क्या होता है। आप ऐसा क्या समझते हैं, क्या पाकिस्तान को इंडिया के साथ तल्लुकात अच्छे करने चाहिए या नहीं? आप यार हम सारा मुल्कों का साथ अच्छा करना चाहिए, ये नहीं खाली इंडिया है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, अफगानिस्तान, सारों के साथ, सारों के साथ साथ देना चाहिए। सर आप तो बिजनेस मैन, अगर सबके साथ तल्लुकात अच्छे होंगे, ट्रेड आप करेंगे, ठीक है, वहाँ कुछ इंपोर्ट करेंगे, कुछ अगर हम लोग बना रहे हैं तो वहाँ पे एक्सपोर्ट करेंगे तो शायद हमारा मुल्क ही मतलब एक्सपोर्ट इंपोर्ट करेंगे, हमारा मुल्क जब आगे जाएगा कहना ठीक है, जब हमारा सब कुछ सही हो जाएगा, ठीक है, हमारा मुल्क आगे नहीं जाते जब खुद उसका बीच में रोले पड़ा हुआ, ठीक है, बीच में लड़ता रहते, ठीक है, मुल्क के साथ भी नहीं लड़ते, अपना मुल्क में लड़ाइया करना शुरू कर दिया उस लोगों ने, यार अपना मुल्क को बढ़ाओ, तरक्की करवाओ, 2-3 साल में उसको आगे बढ़ाओ, यार ये क्या मसला है, बात है, जब जब तक हमारा मुल्क ठीक नहीं होगा, ठीक है यार, मुल्क को तरक्की देना चाहिए ना, हमारा मुल्क।